आपके दो का क्वेश्चन है ये, तो मैं माइनस के बजाय यहाँ पे साइन ले रही हूँ प्लस, और जो बुक का क्वेश्चन माइनस वाला डायग्राम था वो मैंने सिर्फ इसका साइन चेंज कर दिया, 4 + 3 आएगा। ठीक है, आपने जो करना है जो आपके बुक में क्वेश्चन है आपने सेम वो ही क्वेश्चन करना है। इसको क्या करना है, सॉल्व करना है, सिंपलीफाई करना है, दैट इज माइनस माइनस इसको सिंप्लीफाई करेंगे पहले हम, और उसके बाद माइनस। ठीक है, आपकी मर्जी है, आप पहले इसको माइनस सॉल्व करना चाहते हो कर सकते हो, अगर कोई इसको सिंप्लीफाई करना चाहते हो स्टैंडर्ड फॉर्म में करो, दैट इज इक्वल टू 4 - 3 होगा, 4 + 3 होगा 4 - 3 होगा। क्या किया हमने, कंजुगेट, इसका कंजुगेट है उसके न्यूमिरेटर और डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर दिया, देन माइनस फैक्टर्स, सो दैट इज इक्वल टू 4 - 3 होगा ओवर, इसको जब हमने सॉल्व किया 4 × 2 = 16, then -3 आएगा, -2, so that will be equal to 4 - 3 आएगा, this divided by 16 + 3 = 9, 3 आएगा पोल्स पर मिलते -9 -2 हो जाएगा, देन अब इसको फिर सिंपलीफाई कर रहे हैं आपने, -2 तब हम फोर पार्ट में सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, 4 - 3 अल्टा हैस डिवाइडेड बाय 16 + 9, दैट इज 25, देन -2, सो दैट इज इक्वल टू 4 - 25 - 2, ये दोनों मिल के आपके पास रियल पार्ट आ गया, देन -3 अल्फा ओवर 25, सो दैट इज इक्वल टू 4 - 25 - 3 ओवर 25 - 3 ओवर 25, सो वैल्यू ऑफ दैट इज -46 ओवर 25 - 3 ओवर 25, अभी स्टैंडर्ड फॉर्म में वैल्यू होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 7, इन केस ऑफ एनी डाउट यू कैन रेज द हैंड। हाँ, क्वेश्चन नंबर 7 आपके बुक में, क्वेश्चन नंबर 6 में यहाँ पर माइनस साइन है, तो आपने वो कर रहे हैं अपने आप। राइट टू सॉल्व किया सर, हियर एक्स प्लस एक्स वाई, then you have to prove a y minus 1 is equal to x. तो क्या करेंगे हम, पहले इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे और फिर रियल और इमेजिनरी पार्ट दोनों को कंपेयर कर लेंगे। तो सबसे पहले x plus a over is equal to a
So we can say that's lambda by a square, then iota square that will be minus 1 plus 2 a iota divided by now let any j a square here plus 1. So it is the value of x plus iota y. Now comparing the real and imaginary part. Small gaps in the x plus iota y a square minus 1 over a square 1. Ye humne iska jo real part tha usko separate kar diya and then imaginary part. Plus 2 iota 2a over a square plus 1. It is the multiplier of a. So after the comparison, a real part that is x will be equal to a square minus 1 over a square plus 1. Given by the skewing. Or y is equal to imaginary part multiple of iota. Here it is 2a over is 1 plus 1. Now, I mean, this key value, I will tell you, it should be equal to x. Now, a y minus 1 is equal to y over a is multiplied by here. 2a over is 1 plus 1 multiplied by a minus 1 is equal to 2a square over a square plus 1 minus 1. Simplify the reason. 2a square minus a square plus 1 over a square plus 1. So after further simplification, it will be equal to 2a square minus a square plus a square minus 1 over a square plus 1. So it is equal to, we have calculated the value of x, x value there a square minus 1 over a square plus 1. So it is equal to x. So therefore, a by minus 1 over x. Find the conjugate of. Let z be equal to p minus 2 iota into 2 plus 3 iota divided by 1 plus 2 iota into 2 minus 2. That is the value of a suppose that we have to find conjugate of the balance. That is a value point. The balance is simplified by the ring. It is equal to in the form of multiply the ring. Okay? Simple, after say multiply the ring, you can multiply like that. 3 into 2 can be 6. Then minus iota into 0 iota. 3 to the 6, iota square will be minus 6, minus minus plus. So 6 plus 6, it will become 12. Then plus iota, yahame, 3 into 3, 9. 2 into 2, minus 4. So 9 minus 4, divided by here, the pair of the part is the real part. 1 into 2 minus iota into iota equal to minus 2
पास हुआ मिलेगा सो टू प्लस टू दैट इज फोर प्लस फाइव का नाउ हियर टू इंटू टू फोर मल्टीपल ऑफ फाइव का माइनस वन माइनस फाइव का दैट इज माइनस वन फाइव further it will be equal to 12 plus 9 minus 4 5 iota over 4 plus 3 iota. अब यहाँ पे फिर से denominator में iota है और fraction के लिए हम इसके constant के साथ multiply और divide करेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा सेम नंबर से हम लोग ये डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करते हैं नाउ अगेन इनकी मल्टीप्लिकेशन करनी है आपने सो यू हैव 4 इनटू 12 48 10 आयोटा के मींस रियल पार्ट और कौन सा होगा 5 इनटू माइनस 3 माइनस 15 आयोटा स्क्वायर सो दैट विल बी हाउ प्लस 48 प्लस 15 Then plus iota 5 into 4, 20, minus 3 into 5, minus 36, divided by 4 into 4, 16. Then 3 into minus 5, again my iota square, so it will become plus 1, 16 plus 9, and then plus iota into here, 3 into 4, 12, ठीक है यहाँ पे तो हमें अलग से मल्टीप्लाई करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि यहाँ पे हमें अलग से अगर ऐसे भी करोगे तो भी ये पार्ट भी कल जीरो हो जाएगा अदर साइड भी अब अलग से उसके बाद 3 into 3 9 और iota square के साथ plus हो जाएगा we can use identity game और अगर आप multiply भी करते हो तो iota वाला part सारा 0 हो जाएगा तो after multiplication आपका answer अब कितना आ जाएगा इसमें is equal to z की value निकाल रहे हैं हम 48 plus 15 16 की और यहाँ पे 20 minus 36 आपके पास कितना हो जाएगा minus 15 divided by 16 plus 9 21 आपके पास z की value 16 की minus 15 over 25 इसका फॉर्मूला आप इजीली निकाल सकते हैं सो दैट विल बी 16 6 23 In question number 10 again, find the quantity that modulus. ठीक है तो हम फिर से क्या करेंगे तो हम प्लस नंबर को जेड ले लिया लेट जेड इज इक्वल टू 1 माइनस आल्फा प्लस देन प्लस 1 प्लस आल्फा आई थिंक यू ऑल कैन डू दिस योरसेल्फ नो प्रॉब्लम विद दिस First of all, simplify this 1 over 1 minus the root is equal to 2 plus 1 over 1 plus the root is equal to 2. आपकी मर्जी इन दोनों को separately solve कर सकते हो together भी कर सकते हो. इनका LCM आपके पास 1 minus the root is equal to 1 plus the root is equal to 2. LCM हो गया. तो denominator में यह 1 plus the root is equal to 2 प्लस वन माइनस आयोटा इसको एक्सपेंड कर देंगे वन स्क्वायर इज वन आयोटा स्क्वायर विल बी
माइनस वन प्लस फाइव इसकी एक्सपेंशन प्लस इसकी एक्सपेंशन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर अगेन हियर इट विल बी माइनस वन देन माइनस ए माइनस फाइव का Next is question number 11. In question number 11, again you have to find Z inverse. आपको कोई complex number Z given ना हो उसका inverse आपने find out करना है. हाँ जी. ये आपके पास Z की value है. Z is equal to 0. इसको जीरो को हम क्या लिख सकते हैं जीरो प्लस आइटा जीरो माइनस आइटा पर है पर इक्वल इंटेंट है जीरो प्लस आइटा जीरो और जीरो आइटा लिख सकते हैं ऐसे डेट को इसका कॉन्जुगेट जब लेना आपने डेट में भी जीरो माइनस आइटा जीरो ठीक है तो वो भी जीरो ही रहेगा ठीक है आपकी मर्जी आप जहाँ प्लस लिखो चाहे माइनस लिखो जब जीरो के साथ होगा तो इट विल बी जीरो इटसेल्फ इज इक्वल टू ठीक है अब इसका मॉड लेना है मॉड से क्या होता है स्क्वायर ऑफ 3 1 प्लस स्क्वायर ऑफ 3 1 n का स्क्वायर मॉड अब 3 पार्ट का 0 0 का प्लस 0 अगर ये 0 लेते हो प्लस वाला तो 0 स्क्वायर माइनस लेते हो क्योंकि 0 का ही प्लस का पॉजिटिव का नेगेटिव और वो कॉमन है अगर ये हाई जीरो का कुछ भी नहीं है वो भी रहेगा जीरो नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर 11 उसमें आपने जेड इनवर्स फाइंडिंग करना है क्वेश्चन नंबर 11 लेट जेड इज इक्वल टू ऑलरेडी गिवन है जेड इज इक्वल टू अंडर रूट 5 प्लस 3 बाय 1 अब इसमें भी इसमें डिनोमिनेटर आयोगा की फॉर्म में है हमें क्या करना है इसी माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे जब हम यहाँ पे आयो प्लस कर देंगे थ्री थ्री का नाइन तो आपका आंसर कितना आ जाएगा इसमें अंडर रूट फाइव ओवर फोर्टी इन दोनों का टोटल कितना हो गया फोर्टी माइनस थ्री आयो ओवर फोर्टी नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 जब भी इनवर्स निकालना हम ऐसे निकाल सकते हैं और यहाँ से एक फॉर्मूला भी जनरेट होता है जब भी इनवर्स निकालना हम यहाँ पे क्या है
नीचे जब हमने
अब क्या है, टेकिंग स्क्वायर्स ऑन बोथ साइड्स, ठीक है, टेकिंग स्क्वायर्स ऑन बोथ साइड्स क्या होगा, हम इधर भी सबका स्क्वायर कर देंगे, इधर भी स्क्वायर कर देंगे, टेकिंग स्क्वायर ऑन बोथ साइड्स, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो होल स्क्वायर करेंगे तो ऑब्वियसली इंडिविजुअल का भी स्क्वायर हो जाएगा, it will become a square plus b square into c square plus d square into b square plus x square into c square plus x square into c square plus b square cancel. Now question number 13 is very much simple. You can give yourself value of z is given to you and you have to find z equal to conjugate of z. It is not a difficult question. We are going to start question number 14 now. Question number 14. क्या है आपको तो यहाँ पे भी आपको क्लियर हो रहा है कि जो a स्क्वायर b स्क्वायर का क्या है, ये मॉडुलस लेने के बाद क्या होगा, वो स्क्वायर आ जाएंगे आपके पास, तो यही से स्टार्ट करते हैं, x प्लस y हो गया y के कारण, x माइनस a माइनस b माइनस c माइनस d होल माइनस विच इंप्लाइज x माइनस b माइनस y माइनस c माइनस d इसका स्क्वायर लेंगे a माइनस b माइनस c माइनस d का स्क्वायर टेकिंग स्क्वायर ऑन बोथ साइड्स और दूसरी तरफ क्या हो गया हम डायरेक्टली यहाँ से ले सकते हैं, शायद आपको अब इसका मॉड क्या हो जाएगा, x minus b over y, so that is equal to mod a minus b over y over mod c minus b over y. अब आप यहाँ पे इसको ध्यान में रखिए, ठीक है, फिर क्या करेंगे हम दोनों तरफ फिर से स्क्वायर कर लेंगे, अब ये मॉड स्क्वायर का मॉड है, ठीक है, उसके बाद हम इसके फिर से पावर वगैरह ले लेंगे, क्या होगा, अब इसमें जब हम मॉड लेते हैं तो ऑब्वियस है कि इसमें अंडर रूट आ जाएगा, विच इंप्लाइज x माइनस a ओवर y स्क्वायर भी है मॉड भी है, हम इसको लिख सकते हैं x माइनस a ओवर y मॉड एंड देन स्क्वायर ऑफ दैट, क्लियर, b इज द मॉड आइदर फिर इसका मॉड है तो मॉड का स्क्वायर लिख सकते हैं इज इक्वल टू a माइनस a ओवर y स्क्वायर प्लस b स्क्वायर, ठीक है, यहां समझते हैं प्लस ही आएगा ना, माइनस बी होल स्क्वायर लेकिन हमें मिल गई बी स्क्वायर, तो ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर अंडर रूट ऑफ दैट ओवर सी स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर अंडर रूट ऑफ दैट, यहां पे माइनस नहीं है, जब हम सी स्क्वायर प्लस माइनस बी होल स्क्वायर
यहाँ पे कितना हो जाएगा पॉजिटिव हो जाएगा, विच इंप्लाइज एक्स स्क्वायर विच इंप्लाइज इसका मॉड एक्स स्क्वायर प्लस माइनस फाइव होल स्क्वायर दैट इज वाई स्क्वायर अगेन अंडर रूट ऑफ दैट अब पावर कितना तो इसे पावर इज इक्वल टू अब कॉमन एरिया विच मैं आपके पास है.